आए हैं जगदीशपुर से। जगदीशपुर से। थोड़ा जोर से बोलिए भैया जी। ड्रोन कैसा है? ड्रोन तो बिल्कुल फ्रेश है, एकदम चमचमाता हुआ पीस है। फैंटम 4 है ना जी। आए थे प्रो लेने के लिए, पसंद आ गया है यही ना, तो ले लिए। एकदम फ्रेश पीस है। रिमोट भी थोड़ा दिखा दीजिए। और रेट कैसा है? रेट बढ़िया है। 2 बैटरी के साथ रेट कोई नहीं बताता है। 53,000 में भाई साहब को दिया गया है। 53,000 में फैंटम 4 ड्रोन दिया गया है। भैया खुश है ना? बिल्कुल ट्राई कराया गया है, पूरा चेक हो गया। पूरा साफ पीस है ना। बिल्कुल ठीक है भाई, थैंक यू।